भारतीय मौसम भवन और हम बात करें सिस्टम के तो हमारे पास आज एक सर्कुलेशन है जो कि पूर्वी बिहार के आसपास है और वहीं से एक ट्रफ लाइन जो है मंडल में पूर्वी विदर्वा तक जा रही है और दूसरी ट्रफ लाइन नॉर्थ साउथ ट्रफ जो है वो मराठवाड़ा ऐसी दक्षिणी तमिलनाडु तक जा रही है इन दोनों ट्रफ ट्रफलाइन के प्रभाव में आज भी ठंड स्तम खुट्टी पूर्वी भारत में दक्षिण भारत में पूर्व उत्तर राज्य में देखे जाने की संभावना है अगर हम पूर्वानुमान की बात करें और चेतावनियों की तो लाल रंग की चेतावनी हीट वेव से सील हिट वेब की स्थितियों की वजह से सौराष्ट्र कच्छ में है येलो कलर के साथ हीट वेव की वार्निंग गुजरात रीजन खासतौर से उत्तरी गुजरात रीजन और इसके अलावा राजस्थान हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के लिए आज है ठंड स्टॉर्म की चेतावनी की बात करें तो दक्षिण प्राथमिक विभाग खासतौर से कर्नाटका तमिलनाडु व केरला और तटीय आंध्र प्रदेश के लिए आज जारी की गई है इसके अलावा पूर्वी भारत में खासतौर से झारखंड गंगे पश्चिम बंगाल और गंगे पश्चिम बंगाल में हेल स्टॉर्म भी आज हो सकता है ओलावृष्टि हो सकती है और पूर्वोत्तर के राज्यों आसा में आसाम मेघालय में ओलावृष्टि हो सकती है और अरुणाचल प्रदेश नागालैंड मणिपुर में त्रिपुरा और सिक्किम में भी आज ठंडा स्टॉर्म होने की संभावना है इसके अलावा भारी वर्षा की अगर हम बात करें तो भारी वर्षा तमिलनाडु और केरला में आज हो सकती है उमस भरा मौसम जो कोंकण गोवा का क्षेत्र है तटीय क्षेत्र वहाँ पर और इसके अलावा जो तटीय गुजरात है वहाँ पर भी आज मस भरा मौसम रह सकता है इसके अलावा एक साइक्लोन सर्कुलेशन दक्षिणी पूर्वी बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास के क्षेत्रों में है इसके प्रभाव आने वाले दो दिनों में एक लो प्रेशर एरिया निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है बनी हुई है दक्षिणी बंगाल की खाड़ी में और इन सब के प्रभाव में इस सिस्टम के प्रभाव में आने वाले 24 घंटे में भारी वर्षा की संभावना अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है इस कल वैदर फिशरमैन के लिए जो चेतावनी है वो अंडमान सी अंडमान सागर और दक्षिण पूर्वी जो बंगाल की खाड़ी है उसके आसपास क्षेत्रों के लिए है आठ हंडस्तान की एक्टिविटी भी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में इवेंट के साथ हो सकती है कल की अगर हम बात करें चेतावनी तो लाल रंग हीट वेव के लिए सरस्क में जारी है हीट वेव के लिए येलो कलर गुजरात पूर्वी राजस्थान पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ दिल्ली पश्चिमी उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के लिए है और पश्चिमी राजस्थान के लिए हीट वेव से सी सीवीट वेव की वजह से ऑरेंज कलर जारी किया गया है उमस भरा मौसम तटीय गुजरात और तटीय महाराष्ट्र में जारी रहेगा ठंडस्तौन के एडविटी पूर्वी भारत और पूर्वोत्तर के राज्यों में देखे जाने की संभावना है इसके अलावा दक्षिण प्रदीप भारत, भारत खासतौर से कर्नाटका और केरला में ठंड के की कल देखे जाने की संभावना है फिशरमैन के लिए चेतावनी आने वाले तीन दिनों के लिए जैसे कि हमने बताया अंडमान सागर और दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास का जो मध्य बंगाल की खाड़ी उसके लिए जारी की गई है आठ तारीख की बात करें तो हीट वेव की स्थितियाँ उत्तर पश्चिम भारत में खासतौर से पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ दिल्ली पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान मध्य भारत खासतौर से उत्तरी मध्य प्रदेश और गुजरात में जारी रहने की संभावना है ऑरेंज कलर राजस्थान और सौराष्ट्र कच्छ के लिए है येलो कलर गुजरात रीजन मध्य प्रदेश पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए है ठंड स्टॉर्म की एक्टिविटी पूर्वी भारत और पूर्वोत्तर राज्यों में आठ तारीख को भी जारी रहेगी इसके अलावा कर्नाटक में भी ठंड स्टॉर्म की एक्टिविटी आठ तारीख को देखे जाने की संभावना है उमस भरा मौसम तटीय गुजरात और तटीय महाराष्ट्र में देखे जाने की संभावना है नौ तारीख को भी वेव की स्थिति उत्तर पश्चिम भारत में जारी रहने की संभावना है पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ दिल्ली पश्चिमी उत्तर प्रदेश राजस्थान मध्य प्रदेश और गुजरात के लिए है ऑरेंज कलर की चेतावनी सौराष्ट्र कच्छ और पूर्वी राजस्थान के लिए है ठंड स्थान की एक्टिविटी एक पश्चिमी विक्षोभ जो कि आठ तारीख से प्रभावित कर सकता है उत्तर पश्चिम भारत को उसके प्रभाव में जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ठंडस्थान की एक्टिविटी का स्पेल देखे जाने की संभावना नौ तारीख को बनी हुई है पूर्वी भारत में खासतौर से बिहार झारखंड पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के लिए चेतावनी है ठंड स्थान की सेंट्रल इंडिया मध्य भारत में छत्तीसगढ़ और इसके अलावा पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी ठंडस्थान की एक्टिविटी हो सकती है पूर्वोत्तर राज्यों में ठंड स्तर की एक्टिविटी बनी रहेगी और भारी वर्षा भी असम मेघालय में नौ तारीख को हो सकती है दस तारीख की बात करें तो हीटवेव की स्थितियाँ उत्तर पश्चिम भारत में जारी रह सकती हैं पंजाब हरियाणा और इसके अलावा राजस्थान मध्य प्रदेश और गुजरात में और ठंड स्तर की एक्टिविटी उत्तर पश्चिम भारत में दस तारीख को देखे जाने की संभावना खासतौर से राजस्थान हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड उत्तर प्रदेश पूर्वी भारत में बिहार झारखंड गंगे पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में मध्य भारत में विदर्भा और छत्तीसगढ़ में और पूर्वोत्तर राज्यों में असम मेघालय और नागालैंड मणिपुर मिजोरम त्रिपुरा में ठंड हो सकते हैं इसके अलावा भारी वर्षा दस तारीख को भी असम मेघालय में हो सकती है ग्यारह और बारह तारीख के लिए फिलहाल कोई चेतावनी अभी जारी नहीं की गई नमस्कार जय हिंद जय जै भारत